चल अब बना इसको। बस कर, बस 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 ज़्यादा नहीं तो फिर फट जाएगा ये। थोड़ा पानी डाल इसमें। सिमर पहले ये डाल दी, फिर डाल। बस यही है, जाली अपनी है। अब इसको लेके क्यों नहीं पानी डाल यार, पहले ये काम कर यार, पहले इसको कर तू यार। पानी डाल दो उसमें, बस इधर भी डाल पानी। ये जाली अपनी नहीं है जी। बस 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 डाल, अब ये डाल दी बेटो। बस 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 मिक्स कर इसको अच्छे से। नीचे पीओपी लगा दी, इसके नीचे लगा दिया। तराई कर रहा है ना उधर? हाँ जी। सुबह आते हैं इनकी तराई कर देना पहले सबकी, ठीक है? हेलो, पूछी क्या तुम्हें? थोड़ा सा पानी डाल दे, थोड़ा सा पानी, अभी भी थोड़ा मोटा है। बस करनी करनी ना ना हैं? दीवार है कितनी सिर्फ? हाँ बस ऐसे बनाना है, ठीक है? बढ़िया है बिल्कुल। मैं जब खड्डे में डालो तो प्रॉपर जाए उसमें। मोटा रखिएगा तो फट जाएगा वो। मोटा देना जो होता है वो गैप छोड़ देता है। बस बिल्कुल पतला देना बढ़िया, ये चाहिए हर जगह फट। अब डाल इसको, इस साइड सरिया ले लेना साथ में, है ना? उसको सरिया डाला भैया बस। इधर से डाल, इस तरफ से। खड्डे भरने में तो एक्सपर्ट हो गया ब्रजेश का जी। इतने खड्डे भरवा लिए तेरे से। खड्डे भरने का मास्टर अब तो बन गया होगा तू प्रॉपर है। तेरे से बढ़िया काम कर नहीं सकता खड्डे का कोई। नहीं हो सकता है जी। हैं? लीकेज भी हो सकता है। अरे नहीं यार, अब तूने इतने खड्डे भर लिए मेरे को लग रहा है। तो ज़्यादा हवा भी मत आ जाना ना। ध्यान इसको मत खोला रे, तो और कुछ टूट ना जाए नीचे। कुछ नहीं है, खाली ऐसे। बस ठीक है। साइड डालिए, डालो सरिया सरिया लेके आना थोड़ा सा, या इसको अंदर मार अच्छे से। हाँ ऐसे मार, बस बस बस। चल ठीक है, ओके छोड़ दे, ठीक है।